दोस्तों बहुत सारे लोग या फिर नर्सिंग स्टूडेंट या फिर नॉर्मल जो पर्सन है वो भी जानना चाहते हैं कि वेंटिलेटर क्या है और ये कैसे काम करता है, क्योंकि वेंटिलेशन का जो प्रोसेस है वो थोड़ा बहुत ही ज्यादा कहा जा सकता है कि वो बहुत जटिल है या बहुत कॉम्प्लेक्स टाइप का है। इसको समझना थोड़ा मुश्किल है, लेकिन अगर सामान्य भाषा में कहा जाए तो ये बहुत ही ज्यादा सरल है, क्योंकि सिर्फ जो पेशेंट एयर इन या आउट नहीं कर पा रहा है उनके लिए ये दिया जाता है। तो मैंने थोड़ा सा बता ही दिया आप लोगों को कि वेंटिलेटर क्यों प्रोवाइड करते हैं या ये वेंटिलेटर क्यों जरूरत पड़ती है। आइए इसके बारे में और जानेंगे, बने रहिए मेरे वीडियो के साथ और देखते हैं आगे वेंटिलेटर क्या है। नमस्कार दोस्तों, मैं सरला आप सभी का स्वागत करती हूँ मेरे चैनल सरला क्लासेस पर। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेडिकल और नर्सिंग रिलेटेड नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो मैंने पहले बता दिया था कि वेंटिलेटर क्या है, जिसमें कि सब सांस नहीं ले पाते हैं कोई पेशेंट या कोई पर्सन, तो उसके लिए हम क्या यूज करते हैं, वेंटिलेटर का यूज करते हैं। तो वही है कि जब लंग्स को जितनी मात्रा में एयर आवश्यक होता है उतनी मात्रा में एयर हमारा जो लंग्स है, या फिर हम इतने एबल नहीं होते हैं या कोई पेशेंट एबल नहीं होता है उतनी मात्रा में अपने आप को ऑक्सीजन प्रोवाइड कर सके, या फिर लंग इन और आउट नहीं कर पाता है, वही समस्या आती है अगर पेशेंट में, तो हम क्या करते हैं, वेंटिलेटर प्रोवाइड करते हैं। वेंटिलेटर है कि इन और आउट के प्रोसेस को एक निरंतर प्रक्रिया में बनाकर रखता है, जिससे कि पेशेंट में जो इनसफिशियंसी हो रही है ऑक्सीजन की, या फिर वो अपने आप में इतना एबल नहीं है कि वो खुद से अपने में एयर इन और आउट कर पाए, तो हम क्या करेंगे, पेशेंट को वेंटिलेटर प्रोवाइड कर देंगे। ये तो था कि वेंटिलेटर क्या है। अब वेंटिलेटर अगर इसको हम मैकेनिकल भाषा में कहें तो वेंटिलेटर तो जो मॉडर्न वेंटिलेटर्स है वो एक कंप्यूटराइज्ड या फिर माइक्रो प्रोसेस का कंट्रोल यूनिट है, जिसके थ्रू हम क्या करते हैं, पेशेंट को या किसी भी पर्सन को जिसको समस्या है कि वह अपना एयर इन या आउट नहीं कर पा रहा है, या लंग्स से एयर इन और आउट नहीं कर पा रहा है, या श्वासोच्छ्वास की प्रक्रिया वो अपने से नहीं कर पा रहा है, हम उसके लिए क्या करते हैं, वेंटिलेटर प्रोवाइड करते हैं। नेक्स्ट है कि हम वेंटिलेटर का यूज किन किन आवश्यक जगहों पर करेंगे। आपने सुना होगा कि इंटेंसिव केयर यूनिट या गहन चिकित्सा केंद्र, यहाँ पर हम क्या करेंगे, वेंटिलेटर का उपयोग करेंगे। जहां पर पेशेंट जो है श्वासोच्छ्वास की प्रक्रिया नहीं कर पा रहा है या एयर इन आउट नहीं कर पा रहा है, वहां पर करेंगे। रेस्पिरेशन देना है, जितना रेस्पिरेशन होना चाहिए उससे रेस्पिरेशन की जो मात्रा है कम है एक पर्सन में, तब हम वेंटिलेटर प्रोवाइड करेंगे। इमरजेंसी केयर हो या होम केयर हो जिसमें कि पेशेंट एक्सेल नहीं कर पा रहा है अपना एयर, उस समय भी हम वेंटिलेटर उपयोग कर सकते हैं, या एनेस्थीसियोलॉजी में भी हम करते हैं वेंटिलेटर का यूज। तो ये था कि वेंटिलेटर क्या है और वेंटिलेटर का यूज हम कहाँ कहाँ पर करते हैं। आगे इसके क्रियाविधि के लिए या कार्य विधि के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि मैं अगले वीडियो में बताने वाली हूँ कि इसकी कार्य विधि क्या है। आज के लिए इतना ही दोस्तों, सब्सक्राइब करें सरला क्लासेस चैनल को। धन्यवाद।